Ajay sir from Vekanand Senior Secondary School Bani. Now start the next topic of class 7th subject science. Thunderstorms and cyclones. Okay, तो ये आज हमारा concept है क्लास 7th का. Thunderstorms develop in hot, humid and tropical area like India very frequently. तो बोला है कि थंडरस्टॉर्म वहाँ पे ही डिवेल्प होते हैं जहाँ पे जो वेदर है हॉट होता है, ह्यूमिड मीन टू से मॉइस्चर ज़्यादा प्रेजेंट होता है, ट्रॉपिकल एरिया आपको बताया था द एरियाज अराउंड द इक्वेटर्स. ओके, द राइजिंग टेम्परेचर प्रोड्यूस स्ट्रॉन्ग अपवर्ड राइजिंग विंड. आपको पता है जितना ज़्यादा टेम्परेचर ज़्यादा होगा उतनी जल्दी स्पीड में हवा ऊपर की तरफ उठेगी. तो यहाँ पे ट्रॉपिकल रीजन में हॉट टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है तो हवा उतनी ही जल्दी ऊपर की तरफ राइज करती है. दीज विंड्स कैरी वाटर ड्रॉपलेट अपवर्ड. तो ये विंड्स क्या करती हैं, अपने साथ पानी की बूंदें ऊपर की तरफ लेके चलती हैं. वेयर दे फ्रीज एंड फॉल डाउन अगेन. वहाँ पे जाके वो क्या करती हैं, ठंडी हो जाती हैं और नीचे की तरफ गिरना शुरू कर देती हैं. तो आपको समझ आ गया होगा, गर्म हवा ऊपर की तरफ उठी, वो हवा अपने साथ पानी लेके गई, वाटर ड्रॉपलेट लेके गई और ऊपर जाके वो जल्दी ठंडी हो गई और ठंडे होने के बाद वो नीचे गिरना शुरू करी. द स्विफ्ट मूवमेंट ऑफ फॉलिंग वाटर ड्रॉप्स अलोंग विद राइजिंग एयर क्रिएट लाइटनिंग एंड साउंड. हवा ऊपर जा रही है, राइजिंग एयर ऊपर जा रही है, पानी नीचे आना शुरू हो गया तो एक फ्रिक्शन क्रिएट होती है दोनों के बीच में, तो वो उस वजह से थंडरस्टॉर्म जनरेट होते हैं. इट इज द इवेंट दैट वी कॉल इट थंडरस्टॉर्म्स. ओके, यू विल रीड अबाउट द लाइटनिंग इन हायर क्लासेस. ओके, आपने लाइटनिंग के बारे में हायर क्लासेस के अंदर पढ़ा होगा. इफ ए स्टॉर्म इज accompanied by lightning we must take the following precaution. उन्होंने बोला है अगर तूफान आ गया है और accompanied होता है साथ में लाइटनिंग भी है, बिजली भी लिशक रही है, तो आप क्या करोगे? डू नॉट टेक शेल्टर अंडर आइसोलेटेड ट्री. ओके, अकेले पेड़ के नीचे आपने शेल्टर नहीं लेना. इफ यू आर इन अ फॉरेस्ट टेक शेल्टर अंडर स्मॉल ट्री. अगर आप फॉरेस्ट के अंदर हो तो किसी छोटे पेड़ के अंदर शेल्टर लो. डू नॉट लाई ऑन ए ग्राउंड. ओके, आप ग्राउंड पे ना लेटे. डू नॉट टेक शेल्टर अंडर ए अम्ब्रेला विद ए मेटलिक एंड. ओके, किसी मेटलिक एंड वाले अम्ब्रेला के नीचे भी शेल्टर नहीं लेना चाहिए. डू नॉट सीट नियर ए विंडो. खिड़की के पास मत बैठे. ओपन गैरेजेस स्टोरेज शेड के पास नहीं बैठना चाहिए. मेटल शेड और नॉट सेफ प्लेस टू टेक शेल्टर. ये सारे प्लेस नहीं है सेफ आपके लिए. ए कार और बस इज सेफ प्लेस टू टेक शेल्टर. ओके, कार या बस के अंदर आप शेल्टर देख सकते हो, वो बहुत अच्छी आपकी सबसे ज़्यादा सेफ प्लेस होती है कार या बस, क्योंकि कार और बस के अंदर जो बॉडी है वो मेटलिक है. मेटलिक बॉडी के अंदर जो है वो चार्ज नहीं आता, वो उसके सरफेस से होता हुआ ही चला जाता है. इफ़ यू आर इन ए वाटर गेट आउट एंड गो इनसाइड ए बिल्डिंग. अगर आप पानी में हो तो बाहर आओ और बिल्डिंग के अंदर चले जाओ. हाउ इज थंडरस्टॉर्म बिकम ए साइक्लोन. थंडरस्टॉर्म साइक्लोन कैसे बन जाता है? यू नो दैट वाटर रिक्वायर हीट व्हेन इट चेंज फ्रॉम लिक्विड टू वेपर स्टेट. आपको पता है पानी को हीट चाहिए होती है जब वो लिक्विड से वेपर स्टेट में कन्वर्ट होता है. डज द वाटर गिव बैक हीट व्हेन वेपर कंडेंस इनटू लिक्विड. क्या वो वाटर हीट वापस भी निकालेगा क्या जब वो वेपर्स लिक्विड के अंदर कन्वर्ट होंगे? ओके, वेपर्स अब हैं वो वेपर्स इकट्ठे होकर लिक्विड के अंदर. कैन यू रिकॉल एनी एक्सपेरिमेंट्स टू सपोर्ट दिस. क्या कोई एक्सपेरिमेंट बता सकते हो जो इसको सपोर्ट करे? स्ट्रक्चर ऑफ ए साइक्लोन. द सेंटर ऑफ साइक्लोन इज ए काल्म एरिया. ओके, जो साइक्लोन बनता है, ओके, राउंड आपकी जो स्टॉर्म्स है वो मूव करता है तब साइक्लोन जनरेट होता है. इट इज कॉल्ड आई ऑफ ए स्टॉर्म. ओके, जो सेंटर होता है ना साइक्लोन का उसको आई बोला जाता है. वहाँ काम एरिया होता है, वहाँ पे इतना इफेक्ट नहीं होता. ए लार्ज साइक्लोन इज वायलेंटली रोटेटिंग मास ऑफ एयर इन द एटमोसफेयर. ओके, रोटेटिंग मास, वो अपने साथ काफ़ी ज़्यादा मास ऑक्यूपाई करता है. 10 to 15 किलोमीटर हाई ऊपर तक हो सकता है. डायमीटर ऑफ द आईज वेरीज फ्रॉम 10 to 30 किलोमीटर. ओके, 10 से 30 किलोमीटर लंबे साइक्लोन भी हो सकते हैं. इट इज रीजन फ्री ऑफ द क्लाउड्स एंड हैज लाइट विंड्स. Around his calm area, clear eye, there is cloud region of about the 150 किलोमीटर साइड. ओके, तो उन्होंने बोला आई के नियर बादलों का एक रीजन जनरेट हो जाता है जो बहुत बड़ा होता है, 150 किलोमीटर का होता है. इन दिस रीजन देयर इज हाई स्पीड विंड. वहाँ पे स्पीड की रफ्तार बहुत तेज होती है. एंड थिक क्लाउड विद हैवी रेन. ओके, मोटे बादल
और हैवी रेन होती है। अवे फ्रॉम द रीजन द विंड स्पीड ग्रेजुअली इन डिक्रीज, अगर आप इस रीजन से दूर जाते जाओगे तो विंड की जो स्पीड है धीरे धीरे कम होती जाती है। द फॉर्मेशन ऑफ साइक्लोन इज वेरी कॉम्प्लेक्स प्रोसेस। ओके, जो साइक्लोन का फॉर्मेशन का प्रोसेस है बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है। ए मॉडल इज शोन इन फिगर। ओके, एक मॉडल इस फिगर के अंदर रिप्रेजेंट की गई है, वो हम देखते हैं। Before cloud formation, water takes up heat from the atmosphere to change into vapors. Okay, आपको पता है जो वाटर है वो वेपर्स में कन्वर्ट होने के लिए हीट लेता है, और जब वाटर वेपर बैक लिक्विड के अंदर चेंज होते हैं, दिस इज हीट रिलीज टू एटमोसफेयर, वो एटमोसफेयर के अंदर हीट रिलीज कर देते हैं जो उन्होंने ली होती है। द हीट रिलीज टू द एटमोसफेयर वार्म द एयर अराउंड, वो हवा को गर्म कर देती है। द एयर टेंड्स टू राइज एंड कॉज ए ड्रॉप इन प्रेशर, वो हवा ऊपर उठती है और प्रेशर वहां पे कम हो जाता है। मोर एयर रशी टू सेंटर ऑफ द स्टॉर्म, और बहुत ज्यादा जो दूसरी तरफ से उस सेंटर ऑफ द साइक्लोन के अंदर, सेंटर ऑफ द स्टॉर्म के अंदर और हवा आती है। दिस साइकिल इज रिपीटेड, इस साइकिल से रिपीटेड होता है। द चेन ऑफ इवेंट एंड विद द फॉर्मेशन ऑफ वेरी लो प्रेशर सिस्टम एंड वेरी हाई स्पीड विंड्स रिवॉल्विंग अराउंड इट। एक लो प्रेशर सिस्टम बन जाता है अंदर, क्योंकि उसमें से हवा ऊपर उठ रही है और दूसरी तरफ से हवा आ रही है, तो इस तरीके से हवा रेवोल्यूशन करना शुरू कर देती है, रिवॉल्विंग करना शुरू कर देती है। इन दिस वेदर कंडीशन दैट वी कॉल ए साइक्लोन, उस वेदर कंडीशन को हम साइक्लोन बोलते हैं। फैक्टर लाइक विंड स्पीड, विंड डायरेक्शन, टेम्परेचर एंड ह्यूमिडिटी कंट्रीब्यूट टू डेवलपमेंट ऑफ द साइक्लोन। ओके, कौन कौन से फैक्टर जरूरी हैं, कौन कौन से साइक्लोन के लिए? विंड स्पीड, विंड डायरेक्शन, टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, ये सारे फैक्टर्स एक्सपेंड करते हैं। ओके, ये आपका डायग्राम है, आपको दिख रहा होगा। बीच में जो है एयर प्रेशर ऊपर की तरफ मूव हो रही है, साइड से जो हवा इस तरफ आती है और वो रेवोल्यूशन करना शुरू कर देती है। तो इस तरीके से आपका साइक्लोन जनरेट होता है। ओके, तो आज हम इतना ही करेंगे। आई होप यू अंडरस्टैंड दिस कॉन्सेप्ट। आपको ये कॉन्सेप्ट समझ आ गया होगा। आपने क्या करना है, ये डायग्राम साइक्लोन का अपनी नोटबुक के अंदर बनाना है। ओके, और आप क्या करोगे, अपनी नोटबुक भी आपकी जो रहती है पीछे वाली आपने कंप्लीट करनी है। ओके, तो जिस बच्चे की नोटबुक कंप्लीट है वो स्कूल आके अपनी नोटबुक भी चेक करवा सकता है। ओके, आई होप यू अंडरस्टैंड दिस कॉन्सेप्ट। टेक केयर, स्टे होम, स्टे सेफ।